अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज मैं फिर लेट उठी हूँ। वेरी बैड ऑफ मी, पता नहीं क्या हो गया, बट आई वोक अप विद अ वेरी बैड सोर थ्रोट, वेरी बैड, like very bad. But this is Vaya and this is Arzaan playing and I am here trying to sip on my chai. अब हम सीधा जा रहे हैं राया के। Eju को क्या हुआ? Eju cap? Eju wants the cap. Mama. Yes, Mama. Chips लेने। डायनो मंची मिल जाए। ठीक है, डायनो तो है ही नहीं। There's no dino. कहाँ भी है? Guys. Cute. पहुंच गए अब राया के स्कूल, तो राया को मैं अंदर लेके चलती हूँ और फिर यहाँ से हम चलेंगे। बस ही आज हम ज़रा 10-12 मिनट लेट है, और आई थिंक इट्स स्टिल ओके बिकॉज सेटल होते हुए सुबह सुबह काफ़ी देर लग जाती है। सो आ जाओ। हैप्पी जी। तो अब मैं जा रही हूँ दादों के पास कब्रिस्तान। आज सुबह जब मैं उठी थी, मेरी गला was so ख़राब, इतना ख़राब that I had to take hydrogen syrup because I couldn't control like the जो इच हो रही थी मेरे गले में, मैं खांस के कर रही थी। बस मुझे बताइए। अलबत्ता खैर now we're off to the कब्रिस्तान because it's been a week and अभी सुबह का टाइम है, so I thought why not just go there today। तो अभी हम आ जाएंगे and then we'll come home, have some breakfast, get ready and all, and then we'll try to take this car today and give it away today because the other car comes today, so we have to get rid of this car today. So let's see how that works. So we're almost close by to the Kabristan. The wall has started, so I'll see you when we go inside. चलो जी, कब्रिस्तान आ गए। पहले हम जाके फूल ले आते हैं, और अगर मुझे सुबह घर से निकलते हुए पता होता तो मैं शलवार कमीज पहन के आती, बट चलो who cares, let's go get flowers मैंने ले लिए हैं, so let's go now। अब तो ऑनेस्टली ठंड भी लग रही है, वैसे ठंड सुबह नहीं लग रही थी, अब लग रही है मुझे। चलो ये देखो, सुबह सुबह बच्चे भी प्यारे प्यारे से बैठे हुए हैं। हेलो, ठंड लग रही है? डालो। वेरी गुड। लो बच्चे, थोड़ा सा ले लो, कोई बात नहीं, थोड़ा सा ले लो। हाँ, दादा को भी दे दो। दादा कहाँ है? दादा दादा पता ये आप पढ़ के ना फिर डाल दो। ये नेबर्स बेचारे। अरजान ये देखो, आजो आजो मेरा बेटा। चलो सर इजू सर थोड़ी टाइम करते जब हम छोटे थे ना,
तो मुझे या मुस्तफ़ैन को कोई भेजता था फल लेने के लिए, तो मैं और मुस्तफ़ा घर आते आते सारे बनानास रास्ते में ही खा जाते थे। या एक दफ़ा मैंगो लेने गए थे जब छोटे थे, लाइक आई थिंक 14-15 ईयर्स के होंगे। तो मैं और मुस्तफ़ैन गए, तो वहाँ पे हम एक दुकान पे गए, हमें समझ नहीं आई कि मैंगो लेते कैसे हैं। हमने उसको कहा आप मैंगो काटे, हम टेस्ट करेंगे। हमने कोई 4-5 दुकानों से टेस्ट करके हमने एक भी मैंगो घर नहीं लेके आए थे। लेकिन हमने रास्ते में खा खो लिया था सारा कुछ। दिस इज व्हाट अरजान रिमाइंड्स मी ऑफ माय बनाना बचपन। घर चलते हैं। Really tired today, really exhausted. Mom life. I'm really struggling since yesterday. So finally Ezo को excavator आज नजर आ गया हमारे घर के बिल्कुल पास। गाड़ी चलाओ गाड़ी। वीडियो बना देनी। अरजान ये देखो, हाय। साथ चलाओ। पीप पीप कर दो, पीप पीप। Let's go, doctor. Wow, look at the blue box. अस्सलाम वालेकुम किया आपने? जाओ अस्सलाम वालेकुम तो करो। कैसे हो? बहुत सख्ती है और मेरे हाथ बहुत ठंडे हैं। आप क्या विजिट है वहाँ पे? जेली जेली है। जेली नहीं, ये देखो एक और। Wow, color? What color? Purple. Purple color? Thank you. Allah Hafiz. Bye bye कर दें अरजान। Bye bye. Bye bye. See you. बोलो see you. बुक उठाएं। उठा लो। तो अभी ये गाड़ी की बस लास्ट इसकी चल रही है, ये अभी जाने लगी है। राया को हम ले लेंगे तो ये चली जाएगी। तो मैंने कहा इसकी मैं लास्ट एक लुक बना लें, इसकी सफाई करा दी है, फिर बस इजी। मैंने राया के फोन से सारी गेम्स उड़ा दी हैं। लेट्स सी हाउ शी रिएक्ट्स टुडे बिकॉज नो फोन। बाय बाय। तो अब बज रहे हैं शाम का टाइम और हम यहाँ पे बच्चों के साथ बैठी हुई हूँ। गाड़ी हमारी फाइनली चली गई है और अब अगली गाड़ी का इंतज़ार है कि वो कब पहुँचेगी। तो फिर मैं आप लोगों को दिखाऊंगी कि अगली गाड़ी आ जाएगी जब। सो लेट्स सी, इंतज़ार है आज आती है या कल आती है। और PSP का भी उतना ही इंतज़ार है जितना। गुड नाइट, गुड नाइट।